हेलो किड्स। तो किड्स आज हम लोग सीखेंगे गाड़ियों का नाम। तो चलो किड्स सबसे पहले हम लोग कलर नेम जान लेते हैं। ब्लू कलर, ब्लू कलर, येलो कलर, येलो कलर, पिंक कलर, पिंक कलर, रेड कलर, रेड कलर। तो चलो किड्स सीखते हैं। येलो कलर, बी, बी यू, यू एस, एस बस, बस मतलब बांस। ब्लू कलर, सी, सी ए आर, आर कार, कार मतलब कार। रेड कलर, टी, टी आर, आर ए आई एन, एन ट्रेन, ट्रेन मतलब रेलगाड़ी। पिंक कलर, एस, एस सी ओ टी ई आर, स्कूटर, स्कूटर मतलब स्कूटर। मिलते हैं किड्स नेक्स्ट वीडियो में।